दोस्तों, मैं पंकज दवानिया आज संडे कमेंट बॉक्स में आपके लिए कमेंट लाए हैं और काफ़ी सारे कमेंट आ चुके हैं। मैं उनका जवाब नहीं दे पा रहा हूं, तो इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूं। वीडियो में ज़्यादातर हैं कमेंट का जवाब दे रहा हूं। तो देखें आप किस किस व्यूवर का हमारे इनका कमेंट है, तो आप ये वीडियो देखें और इसमें सबके कमेंट पता चलेंगे किस किस के कमेंट है। आओ देखते हैं पहला कमेंट। दीपक साहनी, भाई 3 फेस के डायोड कैसे चेक करते हैं? भाई 3 फेस के डायोड एनोड कैथोड से भी और प्लस माइनस से भी आप चेक कर सकते हो। मल्टीमीटर में होता है और उस तरीके से चेक कर सकते हो या खोल के भी चेक हो। हबीब शेख, करंट बता रहा लेकिन लोड आ रहा तो क्या करें? सर आपका करंट तो बना रहा है पर लोड नहीं ले रहा, तो लोड के आप डायोड चेक कर सकते हो। तो लोड के डायोड खराब होंगे तो उससे भी दिक्कत होती है। मुकित खान, जनरेटर का बूस्टर हटाकर AVR कौन सा लगाएं? सर AVR आपका जो ट्रांसफार्मर या बूस्टर है उसको ही सही करा के लगा दो तो ठीक है, और जो आप लगाना चाहते हो तो ट्रांसफार्मर वाला AVR आता है, उसकी वीडियो बना रखी है, मैं आई बटन में दे दूँगा, वो चेक कर सकते हो। निशेष त्रिपाठी, सर मैंने अभी इन्वर्टर और बैटरी दोनों न्यू इंस्टॉल किया है। मेरा जनरेटर इन्वर्टर चार्ज तो करता है बट बैटरी बैकअप नहीं देता। लाइट से चलेगा, चार्ज करने पर बैकअप अच्छा देता है, क्या करें? सर आप अपना उसका वोल्टेज चेक करें। वोल्टेज कई बार कम होता है तो चार्जिंग तो दिखाता है पर वो चार्जिंग नहीं करता है, कुछ देर बाद चार्जिंग बंद हो जाती है। तो आप अपने जनरेटर को चेक करो उसके वोल्टेज कितने। वोल्टेज कम की वजह से शुरू में चार्जिंग दिखाई, लोड पड़ने पे वो कट मार जाता है तो नहीं करेगा चार्ज, ठीक है जी। तो उसे आप चेक कर सकते हो। दिग्विजय चौहान, कितने एम्पियर देता है मैक्सिमम जे EV के 2000 और सेकंड हैंड ले सकते हैं? ले रहा हूँ, कंडीशन अच्छी है तो, और 1200 वाट का लोड चला देता है या नहीं? सर इसमें आप 1200 वाट अलग होता है EV के, इसमें KV के होता है जो इन्वर्टर का होता है, उस तरीके का होता है। आपको क्या चलाना है उससे मतलब है। घर का जो कम लोड होता है, पंखा कूलर इस तरीके की चीज़ चलाता है, पर जैसे कि आप कोई ज़्यादा मोटर चलाओगे एकदम झटके की चीज़ नहीं चला पाएगा, ठीक है जी। तो आपका जो घर का लोड है वो तो चला देगा, बाकी आपकी जो कंडीशन सही है तो फिर आप ले लो कितने का भी, ठीक है ना, क्योंकि काफ़ी महंगे आते हैं और सस्ते भी मिलते हैं, कंडीशन के ऊपर है। भारत पंचाल, सर इसका लाइट बढ़ा सकते हैं क्या? हाँ जी सर, लाइट बढ़ा सकते हो जितनी चाहो। जौहर शेख, मैं भी काम सीखना चाहता हूँ। सर जी काम सीखो, कोई दिक्कत नहीं, काम सीखने में लगन से सीखो, कहीं भी सीखो। आप देखो वहाँ अच्छी तरीके काम हो रहा है, ज़्यादा काम आना चाहिए, वहीं आप काम सीखो, जल्दी सीखोगे। रूप राम साहू, सर जी नमस्ते। 15 kVA का अल्टरनेटर है जो 10 मिनट करंट निकालता है, उसके बाद करंट छोड़ देता है, क्या करें? सर आप उसके डायोड चेक करें, डायोड कई बार शॉर्ट हो जाते हैं गर्म होके, तो ऐसी दिक्कत करने लगता है। और आप ये चेक करें कोई तार वार तो ज़्यादा हीट नहीं हो रहा, क्योंकि वाइंडिंग हीट होने की वजह से भी दिक्कत आती है। गब्रियल फ्रोलेज, हम सलाह के साथ निर्माण की योजना कैसे खरीदते हैं? तो सर आप ये कहना चाहते हो कि हम सलाह ले रहे हैं या आप इसे बेचना चाहते हैं, हम खरीद सकते हैं? तो सर ये मैंने किसी का चेक करने गया था, तो मैं जब उसमें मैंने वहाँ पे देखा था तो उसको ठीक करने गया था, पर उन्होंने गलत तरीके से अपनाया था जिससे कि वो नहीं चल पाया। तो वो अभी कोशिश कर रहे हैं, पर जब तक तरीका सही नहीं होगा नहीं बन पाएगा। और आपको आइडिया है इस चीज़ की लाइन में काम करते हो तो थोड़ा बहुत कर सकते हो, उनसे नहीं कर सकते। गोविंद कुमार, आउटपुट लोड शॉर्ट सर्किट होने के कारण अल्टरनेटर लाइन देने बंद कर दिया, इसको कैसे ठीक करें प्लीज़ बताएं? सर जब शॉर्ट सर्किट होती है ज़्यादातर अल्टरनेटर के कपलिंग टूट जाती है, या कपलिंग नहीं टूटती तो डायोड फूक जाते हैं। तो आप डायोड चेंज कर दें और डायोड चेक कर लें, तो वो लोड वाले डायोड होते हैं, उनसे भी नीचे जो लगते हैं उनसे दिक्कत हो जाती है, करंट शॉर्ट हो जाती है तो करंट नहीं बनाता है, जो चेक कर सकते हैं। अब्दुल अयूब, सर अगर लोड पड़ने पर वोल्टेज कम हो जा रहे हैं तो फील्ड के मोटा तार की कमी है या
आर्मेचर वाइंडिंग से। सर फील्ड की मोटी तार जो होती है उसकी कमी होती है जो लोड पे वोल्टेज दब रहे हैं तो, और लोड के डायोड की कमी होती है। राजपाल चौधरी, सर पटे वाली कपलिंग कहाँ अवेलेबल नहीं है, प्लीज़ सर रिप्लाई करें। सर पटे वाले कपलिंग आप कहीं से भी ले सकते हो, आपके इधर अवेलेबल नहीं है तो आप कोई भी जो पटे होते हैं, पटे जैसे कि जो टायर वाले होते हैं और जो बेल्ट होती है मतलब उस पर मशीन पे होती है तो वो लगा सकते हो काट के, वो भी लग जाएंगे, या कपलिंग हो तो कपलिंग लगा सकते हो। आकाश, 3 फेज अल्टरनेटर पर 7 HP की 3 फेज मोटर फ्री एनर्जी पे कैसे चलाएं। सर 7 HP की मोटर 3 फेज एनर्जी पे आप कैसे, समझ में नहीं आ रहा। और आप फ्री एनर्जी आपने बनाया है तो उस पे कैसे बनाया, आप थोड़ा डिटेल में बताओ तो समझ में आएगा। पंकज माझी, मेरी बस बोल रहा हूँ पंकज कुमार माझी, आपका नंबर दीजिए। सर जी नंबर मैंने एक स्पेशल अगस्त बना रखी है, उसमें देख सकते। सचिन पांचाल, सर आप बहुत अच्छी तरीके से समझाते हो और हमारी समझ में भी बहुत अच्छी तरह से आता है। थैंक यू सर, धन्यवाद कमेंट करने के लिए। ऐसी वीडियो देखते रहें, शेयर करते रहें। वसंत कुमार, AC जनरेटर DG का कनेक्शन डायग्राम बताएं। सर इस पे मैंने वीडियो बना रखी है, आई बटन में मैं दे दूंगा, आप देख सकते हो। दीपू पवार, फील्ड को कैसे चेक करें। सर फील्ड को आप बल्ब की सीरीज से भी चेक कर सकते हो और बैटरी से भी चेक कर सकते हो, कि दोनों तरीके से चेक कर सकते हो। टेक्निकल नूर खान, माशाल्लाह वीडियो जन हो, आप बहुत अच्छा हैं। और आप सब कैसे हो, सब लोग कहाँ। सर हम लोग सब बढ़िया हैं, आप भी खुश रहें और ऐसी वीडियो हमारी बढ़ती रहें। आशुतोष पटेल, क्या 2 फेस जनरेटर होता है। सर 2 फेस जनरेटर जो सिंगल फेस होता है जिसे हम कहते हैं, इसमें न्यूट्रल फेस नहीं होता, इसमें डबल फेस ही दिखाता है, ठीक है ना। तो हमारा 110, 220 ऐसे वोल्टेज निकलते हैं। समर मालवी, अगर बीच में कोई डायोड खराब हो तो कैसे पता करें। सर आप मीटर से लगा के चेक कर सकते हो, शॉर्ट होगा तो एनोड कैथोड बताएगा और शॉर्ट नहीं होगा तो वो काम करेगा, सही काम करेगा, वैसे बस ओपन हो जाएगा। और जो ओपन नहीं होगा, शॉर्ट हो जाएगा मतलब क्लोज हो जाएगा, तो वो आपको मीटर में बता देगा, डायरेक्ट दिखाएगा कंटेंट। अनलिमिटेड वीडियो, सर जनरेटर को वोल्टेज कैसे चेक चपा जाता है, एक वीडियो बनाए प्लीज़। सर चेक किया जाता है मतलब वोल्टेज कैसे चेक करते हैं, सर उस पर मैं वीडियो बना दूंगा, आपको भी कमेंट करने में धन्यवाद। तनकेश्वर दास, सर जी जनरेटर चलने के 5-6 सेकंड बाद अपने आप घर से आवाज़ दे के बंद हो जाता है। अच्छा, घर से आवाज़ देकर बंद हो जाता है, इसका क्या कारण है और क्या चेक करना होगा। सर आपका घर देने से जनरेटर अल्टरनेटर में घर देने से कर रहा है या इंजन में। ज़्यादातर अल्टरनेटर में करता है घर देने से, जब कोई तार शॉर्ट हो जाता है तो जब घर देने से करता है, या अल्टरनेटर के सीट कट रही हो बेरिंग की तो ऐसी दिक्कत करता है, वो आप चेक कर सकते हो। अजय कुमार, थैंक्स सर, आपकी लंबी उम्र हो। सर आप ऐसी वीडियो देखते रहें और शेयर करते रहें, आपको फ़ायदा होता रहेगा। ज्ञान शर्मा, वेल्डिंग शुरू करने के बाद 1 घंटा में करंट कम हो जा रहा है, फिर वेल्डिंग नहीं हो पाती है, मैं क्या करूं। सर आप अपनी फील्ड चेक करें, फील्ड जो मोटी वाली है वो कई बार ज़्यादा हीट होने से ऐसी दिक्कत आ सकती है। और आपके डायोड चेक करें, डायोड कई बार गर्म होते हैं तो उससे भी ऐसी समस्या आ जाती है। श्रीकांत राय, सेम इंजन गवर्नर सेटिंग कैसे करें, एक बार डिसम्बल करके बताएं सर। सर मेरे पे अभी गवर्नर कोई आता है तो मैं उसे आपको दिखाता हूँ, खोल के और बांध के दोबारा आपको चेक कराऊंगा। दोस्तों कमेंट तो काफ़ी सारे हैं पर मैं नहीं ले सकता हूँ, वीडियो काफ़ी लंबी हो गई तो इसलिए मैं 10 मिनट से ज़्यादा ऊपर नहीं बना पा रहा हूँ। तो जिसमें कमेंट किसी के कोई नाम में दिक्कत हुई है तो उसके लिए सॉरी। और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें।